बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुमरा टेक्निकल टीवी देखने वाले तमाम मौजूद नाज़रीन मोहतरम को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से और अल्लाह पाक करम से मैं भी ठीक हूँ। वेलकम करते हैं तमाम दीवाने वाले दोस्तों को अपने यूट्यूब चैनल सुमरा टेक्निकल टीवी पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हायर डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशन के बारे में, जिसके इंडोर से भी शोर की आवाज़ आ रही है और दोस्तों आउटडोर जो है उसका कंप्रेसर दोस्तों अम्पेयर नहीं बढ़ा रहा, अम्पेयर कुछ ही लेकर फिर दोस्तों वापसी रिटर्न डाउन कर रहा है। क्या मसला है क्या नहीं है, आज की वीडियो में हम इस बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप इंडोर का साउंड सुनें। जी तो दोस्तों आपने इंडोर का साउंड सुना और अब अम्पेयर आपके सामने है, कंप्रेसर वर्किंग में है। तो कस्टमर का कहना है कि इसकी कूलिंग जो है वो पहले वाली नहीं रही, हमने इसको सर्विस करवाया था, सर्विस करवाने के बाद इसमें ये पोजीशन आना शुरू हो गई है। कुछ दिन ठीक चला है, उसके बाद ये मसला दे रहा है। तो रेगुलर वो चला रहे हैं और इसमें हमने ऑफ पोजीशन में इसकी गैस भी चेक की, गैस भी इसमें ओके है और तसल्ली कर चुका हूँ क्योंकि इसकी फ्लेयर वगैरह सारा कुछ कहीं से भी लीकेज भी नहीं है। तो इस यूनिट में लीकेज नहीं है। आपके सामने एम्पेयर जो है ये एक ही शरीय कुछ के ऊपर ले आता है और फिर कंप्रेसर ऑफ भी नहीं होता, दोबारा से इसके एम्पेयर दोस्तों बढ़ना शुरू हो जाते हैं और ज़्यादा तकरीबन 9-10 के ऊपर इसको जाना चाहिए एम्पेयर को। ये 9-10 के ऊपर भी नहीं जाते, तकरीबन ये 4 इशारिया कुछ यानी कि 5 एम्पेयर से भी एक आधा पॉइंट जो है नीचे 4.9 या 5 एम्पेयर के ऊपर जाकर दोबारा से फिर रिवर्स होना शुरू हो जाते हैं। तो अक्सर औक़ात क्या होता है कि बाज़ कंपनियों के दोस्तों आउटडोर की जो पीसीबी है उसमें मसाइल आ जाते हैं, उस वजह से भी ये एम्पेयर जो है नहीं बढ़ रहे होते और बाज़ औक़ात और भी प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से ये मसाइल आते हैं। तो आज की वीडियो में आपको मैं क्लियरली समझाऊंगा, अगर आपके साथ भी इस तरह का मसला आता है तो आप भी इसको ईजिली दोस्तों फाइंड आउट कर सकें। ये देख लें 4.9 एम्पेयर के ऊपर जाकर ये रुक गया है। तो अब ये आपके सामने दोबारा से पीछे रिवर्स होना शुरू हो गया 4.7 और आहिस्ता-आहिस्ता ये वापसी आना शुरू हो जाएगा। तो अक्सर टेक्नीशियन इसकी आउटडोर की पीसीबी जो है वो समझते हैं कि वो ख़राब है, हालांकि इसकी पीसीबी ठीक होती है। तो पीसीबी का भी मसाइल आते हैं, ये मैं नहीं कहता कि नहीं आते, तो आपने तसल्ली करना होता है। तो इस तरह की जब भी पोजीशन है और आपको इंडोर के अंदर ऐसे एक थरथराहट और शोर सा पैदा हो, ऐसे शोर देकर फिर बंद कर जाए, ऐसे दबदबा वाली जैसे थरथराहट सी पैदा होती है, शोर भी आता है और फिर रुक भी जाता है, ऐसे जैसे कोई आंधी तूफान आता है तो हवा टकरा रही होती है किसी चीज़ से, इस तरह से शोर पैदा होता है इंडोर में। इस तरह का मसला हो तो आपने और इसके एम्पेयर इस तरह से डाउन करके फिर हाई कर रहा हो और कंप्रेसर ऑफ भी ना हो रहा, तो इसमें दोस्तों एक मसाइल आता है क्योंकि इन्होंने सर्विस करवाई और उसके बाद इसमें जो है ऑयल पाइपों में चला गया और इसकी 400 यूनिट जो है चोकिंग कर रहा है। और अब इस पोजीशन में हम क्या करेंगे, इसको हम उतारेंगे, उतारने के बाद इसके इंडोर की और आउटडोर की दोनों की हम इसकी फ्लशिंग करेंगे, गैस इसकी ज़ाया करनी पड़ेगी और उसके बाद इसको दोस्तों दोबारा से इसकी गैस चार्ज करने की पड़ेगी क्योंकि इसमें ऑयल और हमारी जो गैस है वो मिक्स होकर चल रही है, जिसकी वजह से ये यूनिट जो है चोक कर रहा है, इसलिए कंप्रेसर इसका बार बार जो है एम्पेयर डाउन कर रहा है। आई होप कि आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।